Hello, welcome to my YouTube channel. Today in this video we are starting new chapter conditional and looping constructs. Before going to the content of this chapter, we should remind that in previous chapters, that is fundamental of Python programming, we have learned so many basic things of programming like Python tokens, identifiers, variables, constants, keywords, operators, expressions and all. And small little instructions also we have written. And even we have written small little programs also. Question is, what is program? Program is a sequence of instructions that is executed one after the other from top to bottom to carry out a specific task. In real life also, this sequence of operation is observed. For example, when we school bus carries school children from school to home and from home to school back, so the driver follows sequence of steps, sequence of stoppages one after the other are followed by the driver's bus, and then the task is completed. So same way the programs execute one after the other steps, one after the other instructions, and at the end task is completed. So that is now program. But these programs are basically executed by our microcontroller, our processor of the computer, where you have studied that there is an arithmetic logic unit involved. So arithmetic and logic unit performs calculation as well as comparison too. So comparison is basically logic building, decision making. Computer does not make its decisions itself, but the decisions are made by the computer as we perform decisions in our real life situations. Real life situation may be hum log millions of decisions since morning till night we perform, but we don't count it. तो वो decisions कहां पर होते हैं, कैसे होते हैं, whenever we make decisions, तो decisions के बाद कई path, कई रास्ते, कई options आपके पास होते हैं, whenever we perform decisions, out of those path we perform, I mean we choose only one path to be followed, to be executed. Suppose you are going on the road and there is a red light, so there also we make decision. If there is a red light, then we have to stop, otherwise we have to cross the road. So here are two alternate paths. If red light is there, then we stop. One path of instruction, one path of code has to be executed, one process has to be executed, that is we have to stop, otherwise we have to go and cross the road. That is another thing, another process we are executing. So based on the decision, we are following one path out of multiple paths. इसी तरह से बारिश आ जाए तो आप छाता लगा लेंगे. बारिश नहीं है, छाता लगाने की जरूरत नहीं है. दो रास्ते हैं आपके पास. अगर वो condition true होती है, suppose there is rain, yes true, then we will put umbrella, okay, and otherwise no need of taking umbrella. So if there is a rain, if then जहां पर लगता है वहां decision making चालू हो जाता है. इसी तरह से हमारा जो computer programming इस chapter में आप पढ़ने जा रहे हैं, यहां पर तीन important constructs पढ़ेंगे. एक तो कई बार होता है किसी procedure को हमें बार बार repeat करना पड़ता है, कोई performance करने के लिए, कोई task perform करने के लिए. Sequence of steps are executed again and again, उसे हम लूपिंग कहते हैं. इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे. और अगर आप डिसीजन लेते हैं, डिसीजन में आफ्टर टेकिंग डिसीजन वी देयर आर नंबर ऑफ ऑप्शंस ओपन्ड,
out of those options at a time we follow only one option, only one procedure, only one set of steps to perform the task. तो ये जो है decision making if then जहां लग जाता है वहां पर decision आ जाता है, और इस chapter में if keyword है एक, उससे आप decision making सीखेंगे. But before going to decision making constructs, iteration construct, that is looping constructs, उस पर जाने से पहले हमारे पास जो logic building tools होते हैं, there are number of logic building tools. उन टूल्स का इस्तेमाल करके हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो स्टेप्स हैं, द सॉल्यूशन ऑफ स्टेप्स ऑफ ए प्रॉब्लम कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ डायग्राम, इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर, दैट इज व्हाट कॉल्ड एज फ्लो चार्ट. तो फ्लो चार्ट बना करके हम लोग किसी भी पार्टिकुलर लॉजिक को, प्रोग्राम के अंदर जो आपका लॉजिक है उसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है, विच enhance the understanding to the users how this program can be made, इससे related, इस problem से related program कैसे बनाया जा सकता है. तो जैसे मैंने आपको बताया कि top से bottom की तरफ flow करता है कोई भी logic, उसी तरह से flow chart में भी जो logic हम show करेंगे that will flow from top to bottom. So without wasting much time, we are going to study how to draw flowchart, what are the symbols of drawing the flowchart, what is definition of flowchart, and how to draw it for representing our logic. So there are various logic building tools through which we can represent the logic, through which we can represent the solution of a problem, through which we can represent all steps along with decisions, etc. So out of those tools, बहुत सारे tools हैं, like flowchart, decision tree, decision table, pseudocode, all these are the tools for logic building, representation of logic. But out of it we are going to study about the flowchart. कि flowchart क्या है, कैसे draw करते हैं, कैसे हम अपने किसी प्रोग्राम के लॉजिक को, किसी प्रोग्राम के स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन को डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दैट इज व्हाट फ्लो चार्ट. लेट अस सी व्हाट इज फ्लो चार्ट फर्स्ट. सो अकॉर्डिंग टू विकिपीडिया, अ फ्लो चार्ट इज अ टाइप ऑफ डायग्राम दैट रिप्रेजेंट्स अ वर्क फ्लो और प्रोसेस, और यू कैन से अ फ्लो चार्ट कैन बी डिफाइंड एज ए डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन एल्गोरिथम. एल्गोरिथम क्या होता है, किसी भी प्रॉब्लम का स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन. जैसे आप स्टेप बाय स्टेप ज्योमेट्री में कंस्ट्रक्शन लिखते थे, उसी तरह से अगर स्टार्टिंग स्टेप से एंडिंग स्टेप तक सॉल्यूशन लिख दिया जाए स्टेप वाइज किसी भी प्रॉब्लम का, तो वो एल्गोरिथम होता है. और सेम एल्गोरिथम को हम क्या कर सकते हैं, फ्लो चार्ट से डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं. So that is why the definition says a flowchart can also be defined as a diagrammatic representation of an algorithm, a step by step approach to solving a task. The flowchart shows the steps as boxes of various kinds, and they are ordered by connecting the boxes with arrows called as flow lines. To hum arrows ke through kya karenge, un boxes ko connect karenge, aur step by step आपका जो है फ्लो चार्ट ड्रॉ हो जाएगा. सो हर बॉक्स को फ्लो लाइन से, एरोस से कनेक्ट किया जाएगा, उन्हें फ्लो लाइन कहा जाता है. और उसके थ्रू आपका जो फ्लो चार्ट कैसे फ्लो कर रहा है टॉप से बॉटम की तरफ, कॉल्ड एज फॉलोइंग द टॉप डाउन अप्रोच, कैसे फॉलो कर रहा है आपका फ्लो चार्ट, वो डायग्रामेटिकली हम रिप्रेजेंट करते हैं. कौन कौन से सिंबल्स हैं, लेट अस सी. यहाँ पर आप देखिए जो ये ओवल शेप दिख रहा है आपका, ये स्टार्ट और स्टॉप के लिए यूज किया जाता है. स्टार्ट करते हैं फ्लो चार्ट बनाना, देन वी यूज सेम सिंबल, बट इन द विद इन द सिंबल वी राइट स्टार्ट. और जब भी आपका लास्ट प्रोसेस हो जाता है तो वहां पर हम स्टॉप सिंबल भी इसी शेप के थ्रू लगाते हैं, बट वहां पर सिंबल के अंदर इंस्ट्रक्शन लिखेंगे स्टॉप. प्रोसेस, प्रोसेस मीन्स कंप्यूटेशन या कैलकुलेशन,
कहीं करना हुआ तो हम रेक्टेंगुलर बॉक्स यूज करेंगे, इफ देन का कहीं पर चांस आता है देन देयर विल बी यूजिंग डिसीजन बॉक्स। इनपुट और आउटपुट के लिए ये पैरेललोग्राम टाइप शेप, इनपुट में जनरली हम रीड लिखेंगे या इनपुट लिखेंगे, आउटपुट में हम लिखेंगे आउटपुट या प्रिंट या डिस्प्ले। तो ऐसे कीवर्ड से हमें पता चल जाएगा कि आउटपुट बॉक्स है, अदरवाइज दोनों का शेप सेम है। ये कनेक्टर है, अगर आपका फ्लो चार्ट ड्रॉ करते करते आंसर शीट भर गई, उसे अगले पेज से कंटिन्यू करना है तो हम जहाँ पर ड्रॉ हो करते करते आपका वेर एवर देयर इज ए एंड पॉइंट देयर वी विल पुट ए कनेक्टर, ऐसा सर्कुलर शेप में बना करके इसमें कोई सिंबल लिख देंगे से ए, और ऑन द नेक्स्ट पेज वी विल स्टार्ट फ्रॉम द सेम सिंबल ए से हम शुरू कर लेंगे एंड वी विल कंटिन्यू द फ्लो चार्ट। सो दैट इज अ जंप फ्रॉम वन पॉइंट टू इन द सीक्वेंस टू अनदर पॉइंट, सो दैट इज कॉल्ड एज कनेक्टर। एक पोर्शन के फ्लो चार्ट को दूसरे पोर्शन से कनेक्ट किया जा सकता है इसके थ्रू। डायरेक्शन कैसे शो करते हैं, थ्रू दीज एरोज कॉल्ड एज फ्लो लाइन्स। इट रिप्रेजेंट्स द हाउ ऑल सिंबल्स आर कनेक्टेड, द एरो शोज द डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ इंस्ट्रक्शन। नाउ लेट अस सी इट थ्रू एग्जाम्पल, इट विल बी मच क्लियर। तो मैं पहला फ्लो चार्ट बनाने जा रहा हूं टू फाइंड द एवरेज ऑफ थ्री गिवेन नंबर्स। देखिए सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया, देन ये इनपुट सिंबल लगाया और इसमें लिख दिया रीड ए बी सी इन प्लेस ऑफ थ्री नंबर्स। आई एम टेकिंग इट्स सिंबॉलिक, आई मीन वेरिएबल्स में ए बी सी दीज आर थ्री नंबर्स, इसको हम पहले इनपुट लेंगे। कोई भी प्रोसेस सॉल्व करने के लिए आपको पता है पहले इनपुट होता है, फिर प्रोसेस होता है, फिर आउटपुट होता है। एनी प्रॉब्लम कैन बी सॉल्व यूजिंग दिस प्रोसेस, में कैलकुलेशन कंपेरिजन सब आ जाता है। नाउ so I have read three numbers and then all those three numbers are added and divided by 3 is equal to average calculated. Since we are calculating it, this is an expression, so we are using computation symbol, that is rectangular box. Once average is calculated, it can be written in output symbol. Output symbol लगाया यहाँ पर parallelogram type and here I have written print as I told you earlier. तो यहाँ पर print ABG AVG को डिस्प्ले करा दिया। सी द थ्योरी बिहाइंड दिस इज, सपोज आई आस्क यू व्हाट इज सम ऑफ 6 एंड 5, सो यू हैव कैलकुलेटेड 6 प्लस 5 दैट इज 11, बट इफ इट इज इन योर माइंड एंड यू आर नॉट स्पीकिंग, यू आर नॉट राइटिंग, सो हाउ कैन आई अंडरस्टैंड। तो इसलिए आपको या तो बोलना पड़ेगा या तो राइट करके दिखाना पड़ेगा। तो बोलना और राइटिंग करना ही क्या है, प्रिंट है, डिस्प्ले है, आउटपुट है। और वंस यू आर स्टोरिंग इट इन योर मेमोरी, ये 6 एंड 5, तो 6 और 5 जो आपके दिमाग में गया वो इनपुट है, 6 प्लस 5 जो आपने किया वो क्या है, कैलकुलेशन है। सो इनपुट प्रोसेस एंड आउटपुट, सिंबल स्टार्ट एंड सिंबल स्टॉप। सो दिस इज अ सिंपल स्ट्रेट फ्लो चार्ट विच शोज दैट लॉजिक स्टार्ट फ्रॉम स्टार्ट बॉक्स एंड एंड एट स्टॉप बॉक्स following top down approach, one by one step, reading of ABC, calculation of average, then displaying of AVG that is average, and stopping the logic. So you might have followed what is a simple flowchart है, इसमें कोई branching नहीं, कोई looping नहीं है। branching का मतलब कहीं if then नहीं लगा है, decision box नहीं लगा है, तो simple भी हो सकता है, decision के साथ भी flowcharts हो सकते हैं। Now in this problem I have used a decision box also. See what is the problem. Draw a flowchart to find out whether a given number is even or odd. एक number दी हुई, उसे पता करना है वो even है कि odd है, इसका logic लिखना है, इसमें draw करना है in the form of flowchart. So start symbol लगाया और एक number जो है उसे read किया। सबसे पहले you should know what is the solution of the problem, then only you can draw the flowchart. Until and unless you know how problem will be solved, you will not be able to draw the flow chart, you will not be able to write the algorithm, you will not be able to write the program and code for that problem until and unless you know the solution of the problem. तो मान लीजिए आपको even odd का पता ही नहीं है, तो आप कैसे calculate करेंगे, कैसे निकालेंगे। इसलिए सबसे पहले हमें solution पता होना चाहिए, then only it can be transformed in the form of flow chart, then program. सबसे पहले देखिए यहाँ पर हमने एक नंबर रीड किया n,
आप जानते हैं किसी भी नंबर को अगर दो से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर जीरो आएगा या तो वन आएगा, और अगर रिमाइंडर जीरो आ गया इसका मतलब वो डिवाइड हो गया कम्प्लीटली, सो दैट इज इवन, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आता है दैट मीन्स वन आता है, तो दैट मीन्स इट इज नॉट डिविजिबल, और डिविजिबल नहीं है तो ऑब्वियसली इट इज ऑड नंबर। तो द सेम लॉजिक हैज बीन इम्प्लीमेंटेड ओवर हेयर, पहले मैंने इनपुट कर दिया एन को, उसके बाद यहाँ डिसीजन में मैं चेक कर रहा हूँ इफ एन परसेंट टू इक्वल टू जीरो, परसेंट आपने पढ़ा होगा पाइथन में, दिस इज फॉर फाइंडिंग आउट द रिमाइंडर, एन को दो से डिवाइड किया और रिमाइंडर अगर जीरो आ गया दैट मीन्स इट इज इवन नंबर, सो दैट इज वाई इन दिस साइड आई हैव रिटन इवन, यहाँ पर ट्रू होना चाहिए, ये ट्रू और फॉल्स मैं भूल गया हूँ, जैसे कि ये इस एरो पर आपको ट्रू लिखना चाहिए और इस एरो पर आपको फॉल्स लिखना चाहिए, या यस और नो भी लिख सकते हैं, सो हेयर आई कैन राइट यस एंड हेयर आई कैन राइट नो, प्लीज करेक्ट इट। सो इफ एन परसेंटेज टू इज इक्वल टू जीरो देन का साइड इधर आ गया एंड राइटिंग इट इज इवन नंबर, और अदरवाइज इन दिस साइड वी आर राइटिंग दैट इट इज ऑड नंबर, फाइन। अगर एन परसेंटेज टू इज नॉट इक्वल टू जीरो देन द फ्लो विल कम इन दिस साइड, इफ एन परसेंटेज टू इज इक्वल टू जीरो देन यस का केस है ये, ट्रू का केस, द फ्लो विल गो टू दिस साइड एंड आफ्टर गिविंग द आउटपुट इट इज द फ्लो इज कमिंग टू स्टॉप द लॉजिक। सपोज एन परसेंटेज टू इज नॉट फाउंड इक्वल टू जीरो दैट मीन्स इट इज वन, तो इट विल प्रिंट दैट इट इज ऑड नंबर एंड देन फ्लो विल गो टू स्टॉप। सो दिस इज हाउ वी कैन ड्रॉ ए फ्लो चार्ट एंड द सोल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम कैन बी डिपिक्टेड डायग्रामेटिकली। आप यहाँ पर करेक्शन कर लेना, यहाँ पर इस एरो पर ट्रू लिखा हुआ है, इस एरो पर फॉल्स लिखा हुआ है। नाउ लेट अस सी अनदर प्रॉब्लम, दिस इज द प्रॉब्लम टू फाइंड आउट द लार्जेस्ट ऑफ थ्री गिवन नंबर्स, तीन नंबर्स में से लार्जेस्ट पता करनी है कौन सी लार्जेस्ट है। सो हियर रीड एक्स वाई एंड जेड, एक्स वाई और जेड तीन नंबर्स रीड कर लिया, अगर x ग्रेटर देन y है तो इधर मैं देन की साइड में चलता हूँ, ट्रू की तरफ चलता हूँ, और ट्रू की तरफ क्या मिल रहा है ये आप यहाँ पर फिर से ट्रू फॉल्स आई हैव फॉरगॉटन टू राइट हेयर ट्रू एंड दिस साइड इज फॉल्स रिमेंबर। सो राइट साइड में इधर मैं ट्रू चल कर रहा हूँ और लेफ्ट साइड में फॉल्स कर रहा हूँ। इफ x इज ग्रेटर देन y, सो ट्रू की साइड में चलते हैं और यहां पर मैंने चेक किया कि इफ x इज ग्रेटर देन z, x इज ग्रेटर देन y ट्रू, x इज ग्रेटर देन z ऑल्सो ट्रू देन प्रिंट x, क्योंकि x जो है वो सबसे बड़ा हो गया, तो यहां भी ये वाली एरो भी ट्रू साइड की एरो है, यू कैन मार्क ट्रू। सपोज x इज ग्रेटर देन y ट्रू केम हियर चेक्ड वेदर x इज ग्रेटर देन z then it has become false, this arrow is false, इस तरफ false हम रख रहे हैं। तो अगर x greater than y है लेकिन x greater than z नहीं है, false है, इसका मतलब क्या है, z is the largest, यहाँ पर print z कर दिया and the logic is going to stop, यहाँ भी print करने के बाद logic is going to stop। Similarly if I come in this side x इज ग्रेटर देन y, इधर ट्रू था और इस तरफ भी फॉल्स में आएगा, यहाँ आपको फॉल्स लिखना है या नो लिखना है, x ग्रेटर देन y फॉल्स, इसका मतलब y इज ग्रेटर देन x। तो अगर यहाँ से हमें लॉजिक में पता चलता है कि y इज ग्रेटर देन x, तो यहाँ आकर के मैंने चेक किया क्या y ग्रेटर देन z है, अगर y ग्रेटर देन z है तो ये ट्रू का साइड है, यहां भी आपको लिखना है ट्रू या यस, वाई इज ग्रेटर देन एक्स एंड वाई इज ग्रेटर देन जेड देन प्रिंट वाई इज द लार्जेस्ट नंबर एंड देन स्टॉप। हेयर अगेन यू सी फॉल्स साइड में देखिए, एक्स ग्रेटर देन वाई नो फॉल्स, फॉल्स मीन्स वाई ग्रेटर देन एक्स, वाई ग्रेटर देन जेड नो इधर फॉल्स है, इस पर फॉल्स लिखना है आपको, वाई इज ग्रेटर देन जेड नो,
y is greater than x, but y is not greater than z. So which number is the largest? Obviously z is largest. तो मैंने एक अलग से यहाँ पर आउटपुट सिंबल ना लगा करके प्रिंट z के लिए, जो पहले से प्रिंट z का आउटपुट सिंबल है उसी के से इसको कनेक्ट कर दिया. So it is representing that y is greater than x, but y is not greater than z. यहाँ पर ये false है, यहाँ भी false है. तो print z and going to stop symbol. तो ये थोड़ा सा correction आपको करना पड़ेगा यहाँ पर इस flow chart में, which I have forgotten. So इस arrow के ऊपर आप true लिखेंगे, इधर false लिखेंगे, इधर false लिखेंगे, इधर true लिखेंगे, इधर फॉल्स लिखेंगे और इधर ट्रू लिखेंगे, देन दिस विल बी ओके. सो दैट्स ऑल अबाउट द फ्लो चार्ट ऑफ फाइंडिंग आउट द लार्जेस्ट ऑफ थ्री गिवन नंबर्स. थ्योरी इसकी यही है कि अगर एक्स वाई से बड़ा है और एक्स जेड से भी बड़ा है तो एक्स लार्जेस्ट है, वाई एक्स से बड़ा है और वाई जेड से भी बड़ा है तो जेड वाई लार्जेस्ट है, जेड एक्स से बड़ा है और जेड वाई से भी बड़ा है तो जेड लार्जेस्ट है. So that's all about this flow chart. इसमें हमने three decision boxes लिए हैं, जिसमें से आप देख रहे हैं दो रास्ते निकल रहे हैं, दो alternate path निकल रहे हैं. Out of these two alternate paths, one is for true, one is for false. Any one path will be followed at a time. Yes का और no का दोनों path एक साथ follow नहीं किया जाएगा. Either we are following this path, yes है, इसका भी yes है, तो print x करके बाहर exit कर गया. इधर से देखिए ये यस का जा रहा है ट्रू का और ये फॉल्स का जा रहा है, इसको प्रिंट करके बाहर निकल गया. हेयर फॉल्स साइड चल रहा है इसका, इसका इस वाले का ये ट्रू चल रहा है, प्रिंट करके एग्जिट. इधर से ये फॉल्स हुआ तो यहां पहुंचा और ये फॉल्स हुआ तो इसको प्रिंट करके देन एग्जिट एंड वेंट टू स्टॉप द लॉजिक ऑफ द प्रॉब्लम. So that's all about flow charting. Although flow charting is not in detail in class 11th, but just to represent the logic through diagram, it is very simple and best tool so that other users, other programmers can understand how the problem has been solved. Okay, so that's all about this video. If you have liked this video, please like, share and subscribe the channel with your friends also. Thank you very much. Thank you for watching.